जिंदगी एक अनजान किताब जैसी है। अगले पन्ने पर क्या लिखा है किसी को नहीं पता है। कभी खुशी की कहानी मिलती है तो कभी दर्द के अध्याय खुल जाते हैं, और हम बस हर पन्ना पलटते हुए अपने हिस्से की कहानी जीते जाते हैं। कुछ पन्ने हमें हंसना सिखाते हैं तो कुछ खामोशी में रोना, और कई बार वही अधूरी पंक्तियां दिल में सबसे गहरी जगह बना लेती हैं। शायद यही जिंदगी की खूबसूरती है कि अंत पहले से लिखा नहीं दिखता, पर जो भी लिखा होता है वो हमें पहले से ज्यादा मजबूत और थोड़ा सा ज्यादा समझदार बना जाता है।